सैलाबी रैले गुजर चुके मगर तबाही छोड़ गए। सैलाब ज़दा इलाकों में ताहद निगाह सिर्फ बर्बादी। मुतासरीन की परेशानी कम न हो सकी। 24 घंटों में सैलाब के बायस मजीद 22 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। मुल्क भर में आफत से अमवात की तादाद 1508 हो गई। NDMA के मुताबिक बलोचिस्तान में मजीद 13, सिंध में 8, जबकि खैबर पख्तूनख्वा में एक शख्स सैलाब से जाँ बहक हुआ। घोटकी की डाहर नहर पर पानी के दबाव के बायस रेगुलेटर और पुल टूट गया। रेगुलेटर टूटने से मुतअद्दिद छोटी नहरों में पानी की फराहमी मुअत्तल हो गई, जबकि जैकबाबाद बेगारी कैंप के करीब मुतासरीन सैलाब ने इमदाद ना मिलने पर एहतजाज किया।